हर किसी की जिंदगी में कोई एक ऐसा इंसान होता है जिसे आप बेपनाह मोहब्बत देते हो। वो चाहे माशूक हो आपका, महबूब हो आपका, या दोस्त हो, आप उसे बेपनाह मोहब्बत देते हो। मगर वो मोहब्बत आपको मिलती नहीं। वो इंसान जिसे आप मोहब्बत करते हो, वो इंसान आप में कोई और ढूंढता है जो कि आप हो ही नहीं। और जब उसे वो बात पता चलती है, वो आपको छोड़ के चला जाता है। इस तमाशे में और एक इंसान भी होता है जो आपको मोहब्बत करता है, मगर आप उस पर कभी ध्यान नहीं देते और वक्त आने पर वो भी चल देता है। तो अब आप अकेले हो। तो कुछ इसी बारे में है ये नज्म या अफसाना। तो मेरे जीस्त में एक बहुत ही ख़ास इंसान है बहुत ही ख़ास। तो उनके साथ मैं अक्सर कुछ नए अफसाने लिखता हूँ और पुरानी यादों को अफसानों के तौर पे पीछे छोड़ देता हूँ। तो कल उन्होंने कहा कि इस बारे में कुछ लिख दो, तो मैंने कागज़ और कलम उठाया और ये नज्म या अफसाना लिख डाला। तो चलिए अब शुरू करते हैं। एक अजनबी था, चलता था ज़मीन पर जो, मगर आसमान को देखता था। आसमान करे जो भी, अजनबी खुश होता था। फलक जब बारिश बन भिगाता उसे, अजनबी कागज ले बादलों के आंसू पोंछता। कड़कती धूप जब पड़ती थी अजनबी के जिस्म पे, बिन पैराहन वो उस तोहफे को भी उल्फत से लेता। रोज फलक और अजनबी बातें करते। जमीन जिसने अजनबी को चलना था सिखाया, वो खामोशी से सारी बातें सुनता। तुम बहुत खास हो, एक दिन आसमान ने अजनबी को कहा। मैं तुम्हारा ही हूं, अजनबी हंसकर बोला। तुम्हारी रातों में मैं अंधेरा नहीं, तुम्हारे सितारों को देखता हूं। हवा जब तेज चले, मैं उसमें पैगाम मोहब्बत तुम हूं। तुम जब रो पड़ो, मैं तुम्हारे साथ रोता हूं। तारे जब तुम्हारे टूटते हैं, मैं उनके साथ बिखर जाता हूं। तुम मेरे जीस में किसी ख्वाब की तरह हो, जो हकीकत बन मुझसे मिलने आती है, अजनबी ने कहा, और फलक को अपनी ख्वाहिशों से लबरेज हुई आंखों से देखा। ये सुन के आसमान हंस पड़ा और अपनी हवा से पूरे कायनात को हंसाने लग गया। मैं तुम्हारे लिए तो नहीं आती। तुम जमीन पे चलते हो, इसीलिए मुझे तुम में जमीन दिखी। मैं हर पल जमीन के साथ ही रहती हूँ। मैं सरहद नहीं हूँ, इसीलिए मैं जमीन के साथ चलती हूँ। मेरे परिंदे जमीन पे बैठ के मेरी तरफ आते हैं और मुझे जमीन के बारे में बताते हैं। मेरी हवा जमीन के पानी को मेरे पास लाते हैं और मुझे गीला करते हैं। तुम मोहब्बत के लायक नहीं हो, जमीन तुम्हारा साथ हमेशा देता है, फिर भी तुम मुझ तक पहुंचना चाहते हो। मगर कभी कहीं ठोकर खा गए तो तुम जमीन को ही कोसते हो। अरे जमीन ने तुम्हें चलना सिखाया था, तो तुम मेरे पहलू में क्यों रहना चाहते हो? मैं तुम्हारी नहीं हूं, मैं जमीन की हूं। और मुझे तुम में जमीन दिखी, इसीलिए मैं तुमसे भी मिलने आ जाती हूं। तुम जमीन के नहीं हो सके तो तुम मेरे क्या होगे? वो अजनबी कुछ पल तक आसमान को घूरता रहा, आसमान के बदलते रंग को देखता रहा। समझ नहीं आ रहा था उसे कुछ। उसने जमीन को देखा जो अभी भी खामोश था। शायद जमीन के जख्म गहरे थे, इसीलिए जमीन के जिस्म गड्ढों से भरे थे। फिर याद आई उस अजनबी को सारी बातें, कैसे जमीन ने खाई थी ठोकर पूरे करने के लिए अजनबी के चाहते। जमीन हर पल अजनबी का साथ देता रहा, मगर मदहोश था अजनबी उस आसमान के प्यार में। तो अजनबी बस आसमान को देखता रहा। अब हर तरफ खामोशी थी। आसमान रंग बदल रहा था। अजनबी जीने की वजह भूल रहा था और जमीन खामोशी से ये सारा तमाशा देख रहा था।
फिर अजनबी बिन कुछ कहे यूं ही सो गया। समझ गया था जमीन क्या हुआ है अजनबी को। तो जमीन ने अजनबी को अपनी आगोश में ले लिया था। अजनबी की जीत जहां से शुरू हुई थी वही खत्म हो गई। देख ना पाया था, पहचान ना पाया था अजनबी की सच्ची मोहब्बत क्या होती है। मगर जमीन ने दिल से अजनबी को मोहब्बत दिया था, इसीलिए जमीन अजनबी को लेकर अपने अंदर दफन हो गया था। फिर क्या, फलक फिर से बरस पड़ा, ये अफसाना फिर से चल पड़ा। ये अफसाना कभी खत्म होगा नहीं, तो ये कहानी फिर से शुरू हो चला।